हेलो अंकल, आप कैसे हो? आपके यहाँ पर ये चीज क्या है? ये चीज क्यों है? ये नरम थोड़ा नरम है। ये अंकल अंकल क्यों वीडियो बना रहे हो? जल्दी जाओ। मैं यहाँ पर इस टेस्ट तो अच्छा नहीं है। यहाँ पर से कैसा है टेस्ट? यहाँ पर अच्छा नहीं है। अंकल वीडियो क्यों बना रहे हो? यहाँ पर सब ये भी उसके जैसा है जो इस चीज को तलाशी ले रहा है। यहाँ पर ये इसको क्या